दोस्तों क्या होगा अगर हम इस एक्टिवा स्कूटी के ऊपर दमदार से रोड रोलर को चला दे, तो क्या हमारी स्कूटी बच पाएगी या फिर नहीं, ये तो आपको इस वीडियो में मालूम चल जाएगा। आइए अब बिना किसी बकवास के इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन गाइस उससे पहले एक कमाल का सीक्रेट मैं आपको बताता हूँ। जी हाँ गाइस, वो सीक्रेट ये है कि YouTube पर सब्सक्राइब करने के पैसे नहीं लगते, वो बिल्कुल फ्री है। जी हाँ गाइस, पता नहीं है क्या आपको? तो कर दो ना यार सब्सक्राइब। क्यों इतने कंजूस बने बैठे हो? तो फटाफट से जो लाल कलर का बटन है इसे दबाओ, क्योंकि हम लोग वो करते हैं जो कि आपके मन की भड़ास होती है। जब हमारी प्यारी एक्टिवा स्कूटी के ऊपर काफी बार रोड रोलर को चलाने के बाद आप देख सकते हैं वीडियो में स्कूटी का क्या हाल हो गया है। स्कूटी तो एकदम से पिचक गई।